यह है कॉफलेट कॉफ सिरप। हिमालय वेलनेस कंपनी द्वारा इसे बनाया जाता है। दोस्तों, काफ़ी सारी जड़ी बूटियों को मिला के इस सिरप को बनाया जाता है। इरिटेटिंग ड्राई कफ और एलर्जिक कफ होने पर इस सिरप को दिया जाता है। दोस्तों, इस सिरप की म्यूकोलाइटिक और एक्सपेक्टोरेंट प्रॉपर्टीज भी होता है, जिसके वजह से यह सिरप गीली खांसी से भी राहत दिलाते हैं। अगर बात करें इसकी एमआरपी की, तो इसकी 100 ml सिरप आपको 110 रुपया में किसी भी केमिस्ट शॉप या ऑनलाइन में आसानी से मिल जाएंगे। दोस्तों, इस सिरप को कभी भी खुद से ना लें। इसे लेने से पहले डॉक्टर से एक बार सलाह जरूर लें और डॉक्टर आपको जो डोज रिकमेंड करे उसी डोज को ही फॉलो करें।